Abdullah, please give us the car keys. अकबर थोड़ा सा पीछे जाओ. अच्छा अब्दुल्ला ला रहा है. आज क्या डेट है भाई? आज है February 3rd. नहीं आज है थर्सडे है और February 3rd है और and we had a pretty big storm last night, so that's why boys are cleaning up the driveway. उकबा प्लीज़ ये उसको दो, कार कीज़ दे दो भाई को. ये उकबा जो है वो लेके जा रहा है बाहर कार कीज़, ताकि कार को स्टार्ट करके तो उसको ज़रा वार्म अप कर दे. साथ कैन यू वेव बाय हाँ. Oh yeah, you know, Mama, start up the Mama house. So do I have? Yeah. You know what? So turn the heaters and everything on. Do this. Yeah. Ooh. Okay, let me take a good one. It's a snowball. उकबा स्नो एंजल बना रहे हो? स्नो एंजल बना रहे हो? No, I'm just laying in the snow. ऑलराइट, चलो उठो, उसकी साथ की हेल्प करो प्लीज. गेट अप. I can't get up. हाँ अच्छा चलो उकबा, नहीं वो आ रहा है आपकी हेल्प कराता है. उकबा जल्दी करो, उठो. नहीं सकता. ये हमारी गाड़ी खड़ी हुई है, सारी भरी है स्नो के साथ. साथ ने अभी इसको ऑन स्टार्ट किया है ताकि ये जो है ना थोड़ी गाड़ी गर्म हो और स्नो वगैरह उसकी उतरे ना. चलो करो. मैं हाँ जी. ये अब्दुल्ला भी अंदर ही है, वो तैयार हो रहा है बाहर आने के लिए. क्या हेल्प चाहिए अब्दुल्ला? Putting on my stuff. हाँ, Putting on my stuff. go put your jacket on and your snow pants on. You know how to do it. Yeah, but could you help me? I will. I'm a little busy right now. Yeah. Ooh, it's cold, Saad. No, not really. You think? It's not that funny. सुबह जब मैंने पहली बार बर्फ की थी ना. ये देखें, ये हमारी स्ट्रीट है और ये सारी इस वक्त बस सिर्फ स्नो ही स्नो नज़र आ रही है. कोई पता नहीं चल रहा है क्या, सारे ढेर लगे हुए हैं स्नो के. कल ये सामने हमारा नेबर नज़र आ रहा है, इसका नाम है ग्लेन. ओह मिस्टर, ये जो गाड़ी गुजर के गई है, ये जो गाड़ियाँ आती हैं सड़कें साफ़ करने के लिए, स्नो साफ़ करने के लिए, वो स्नो साफ़ करती हैं और साथ साथ जो है इस पे सड़कों के ऊपर मोटा मोटा नमक फेंक देती हैं. ये वो गाड़ी गुजर के गई है. अगर मुझे दोबारा नज़र आई तो फिर मैं उसको. स्कूल के अंदर नहीं है. हाँ अच्छा चलो आप खुद बताओ ना क्या हुआ. अब स्कूल के अंदर अभी नहीं है क्योंकि पीछे ही रहो. स्कूल के अंदर नहीं है क्योंकि आज बहुत ज़्यादा स्नो आई थी ना. हाँ एंड तो रोड्स क्लियर नहीं थे एंड the sidewalks हाँ. weren't clean, so we couldn't walk to school, so they had to cancel school. Yeah. Is it fun? Yeah. You like it? Yeah, I love when school gets canceled. कल जब सुबह मैं करने आया था ना, Yeah. तो बस ये पूरी ना कोई इतनी बड़ी हुई थी पूरी पीछे के ऊपर ना, हाँ तो मैं गलती से ये एंटी फ्रीजिंग वाला जैसे ना हाँ. वो दबा दिया और अब ना अच्छा. पीली सी बर्फ कर रहा हूँ. ये icicle है. हाँ इसी कलर. ये चलो ठीक है, आप साथ की फ्रीज हो हेल्प. जाता है, ऐसे बन जाता है. हाँ हाय ग्लेन. करो मेरा बेटा, शाबाश. भाई ये हार्ड है, यहाँ से ध्यान से करो.
That's why he has the one with the blade. मेरा हाथ कोल्ड हो गया जिसमें मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है। God. Oh mama, दरवाजा खोल के अंदर जाओ, दिखाओ कैसा लगता है। कोई नहीं, वो ये स्नो है ना इसके ऊपर। ये देखिए, ये गाड़ी की विंड स्क्रीन है, अंदर से ऐसे नज़र आ रही है सारी, इस पर कुछ स्नो पड़ी है। अब इसको क्लीन करेंगे, फिर बाहर निकालेंगे गाड़ी को। ये हमारा सारा लॉन है और इसके ऊपर ये ऐसे बड़ा सारा ढेर लगा हुआ है स्नो का। ये अब्दुल्ला दरवाजे में खड़ा होके मेरा इंतज़ार कर रहा है। अब मैं इसको जा रही हूँ अंदर, उसको मैंने कहा कि डेक साफ़ करें। अब्दुल्ला डेक साफ़ करने लगा। हाय अब्दुल्ला, आर यू रेडी? Almost. Oh yeah, first I want to take some leaps in that one first, okay? Okay. Oh, you look great. Hurry up. Wave bye. Wave bye, Ukba. Abdullah. Bye or bye? Wave bye. Bye? Wave bye means? Bye? What? Okay. Where are your gloves? Oh, right here. चलो बेटा जल्दी करो ना। Sure. I want to catch it. I want you to catch it on camera when I jump. Okay? All right, I will. Okay. Well, let me just put on my glove. हाँ जी। उकबा बहुत कोई काम बना रहा है। उकबा सही तरह हेल्प करो उसकी, ऐसा ना करो। खैर अब मुझे बता देना जब करने लगो। चल जल्दी करो। ठीक है? I'm going inside. He's not doing anything. There's such a dolphin. चलो उकबा जल्दी। अब्दुल्ला पीछे हटो, अब्दुल्ला पीछे हटो। He's eating things. It's also same with John. Look, come out. अब्दुल्ला पीछे, ऊपर पीछे हटो। चलो अब्दुल्ला। Here, run it up. That looks like fun. I don't know. You gonna do that? Cannonball! Superman! Superman! सारी उकबा आपने पैंट अपनी भर ली है। I can wear my pajamas. That's so much fun. Mom, you try it. बस अब कर दो, Huh? शट डाउन कर दो इसको। अब्दुल्ला I love this. गेट अप अब्दुल्ला, चलो उठो। I can't. Why you can? I can't get up. ड्रामे ना करो, उठो। I can't get up. Jump on that. कोई बात नहीं, ठीक है आप खेलो। I think there's a walk in it.